जंगल में सालाना मेला लगा था। हाथी सवारी चला रहा था, बंदर खेल दिखा रहा था, तोता गाने गा रहा था और खरगोश टिकट बांट रहा था। लेकिन मुनाफे को लेकर झगड़ा शुरू हो गया। हाथी बोला, ज्यादा काम मेरा। बंदर बोला, भीड़ तो मैं लाया। तभी मेला बिगड़ने लगा। जानवर लौटने लगे। सब समझ गए, अकेले कोई मेला नहीं चला सकता। सबने मिलकर काम किया। मेला फिर सफल हुआ। तब जंगल ने सीखा, सहयोग में ही असली खुशी और सफलता है। स्टोरी पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब करो,